ऐसे क्या घूर रही है हाँ? इस दुनिया में कोई इतना नीच भी हो सकता है, यही देखने आई हूँ। बस वही देख रही हूँ। मेरा ये हाल बना के तुमने कुछ बड़ा हासिल कर लिया है, ये मत सोचना। मैं हिम्मत नहीं हारूंगी, इससे जरूर बाहर निकलूंगी। मेरी तरह अगर तेरी कोई बेटी है तो उससे पूछना, एक दिन में हम तो जैसे कितने कुत्तों का सामना करते हैं। हाँ? ये अच्छा लगा? खरीद लूं ना? वो मेरी बेटी है ना? मेरी बेटी है ना? बोला